guys, what's up? आ चुका है मेरा गेमिंग कीबोर्ड। यस एंटी स्पोर्ट्स मिनी मैकेनिकल बैकलेट। यस गेमिंग कीबोर्ड। अब आएगा मजा, अब आएगा भाई। यस तुम देखो भाई, मतलब देखो भाई, मजा आ गया। एंटी स्पोर्ट्स फेमस एंटी स्पोर्ट्स। ओके स्पेसिफिकेशन दिखाता हूँ, ये ले। तुम देखो भाई, तुम देखो मल्टी कलर देख रहे हो तुम देखो भाई, तुम मजा आ गया। देखो तुम 60% ऑफ गेमिंग। क्या बोलूं भाई, मजा आया यार। देखो MK1200 मिनी, ये सी टाइप भाई, इसमें भी सी टाइप। मजा, ओ भाई मजा आ गया। ये देखो रेड स्विच भाई साहब, रेड स्विच। पता है तुम्हें रेड स्विच क्या होता है? मजा आ गया भाई, ये देखो एंटी स्पोर्ट्स, देख लो भाई, मजा आ गया भाई। मतलब भाई ये लो भाई, स्कैन कर लेना। अरे ये ले भाई, तुम पीछे देखो, ये लो, ये देखो, देख लो भाई तुम सारे कंट्रोल्स। ये ले भाई साहब, मजा आ गया। ओहो कीबोर्ड टाइप, ये देखो तुम सब कुछ पढ़ो भाई। ओहो मतलब भाई कितने का होगा? तुम गेस करो कितने का होगा, तुम गेस करो। देखो ये है जस्ट ओनली 1000। अरे 1000, मुझे नहीं पता यार, भूल गया। यस इसकी अनबॉक्सिंग करूंगा मैं नेक्स्ट वीडियो में। सीक्रेट सरप्राइज ब्रो, सरप्राइज है, सरप्राइज है। नेक्स्ट वीडियो तक इंतजार करो यार। तुम सब्सक्राइब नहीं करते यार, सब्सक्राइब करो प्लीज। सब्सक्राइब नहीं करते यार तुम।